लुधियाना के दुराहा गैस कांड के बाद पंजाब सरकार काफी सतर्क हुई है लुधियाना प्रशासन काफी सतर्क हुआ है इस वजह से जो गैस एक्सपर्ट हैं वो यहां पर टैंकर के पास भेजे गए हैं क्योंकि टैंकर से लगातार गैस निकल रही है हमारे साथ ऐसे ही गैस एक्सपर्ट है सर ये गैस है जो कहां पर यूज होती है ज्यादातर किन प्लांटों में ये गैस जाती है ज्यादा तौर पर गैस जी है अमोनिया मिल्क प्लाटा दुद्ध वाले और आइस फैक्ट्रिया यूज होंगी है ਜਿੱਤੇ ਕੇ ਜਿਆਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਠੰਡੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਇਸ ਦਾ ਅਸਰ ਕੀ-ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਤਲਬ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਅਸਰ ਜੈਸੇ ਡੈਥ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੂਈ ਹੋਗੀ ਤੇ ਇਹ ਅਮੋਨੀਆ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ NH3 ਤਿੰਨ ਭਾਗ ਨਾਈਟ੍ਰੋਜਨ ਐਂਡ ਇੱਕ ਭਾਗ ਨਾਈਟ੍ਰੋਜਨ ਤਿੰਨ ਭਾਗ ਹਾਈਡਰੋਜਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਦਾ ਅਸਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਰੀਰ ਪਰ ਇਸ ਦਾ ਕੀ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਨਿਕਲ ਬਈ ਤਾਂ ਸਰੀਰ ਜਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸਾਹ ਨੂੰ ਕੁੱਟਣ ਦਾ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਸਗੰਧ ਬਹੁਤ ਜ਼ਹਿਰੀਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ माना जा रहा है पानी से इसका प्रभाव कम हो सकता है, तो जो जो है प्रशासन ने ऐसा क्यों नहीं किया नशील कि है पानी जाके पानी जानी है प्रशासन ने पता क्यों नहीं जो तो पता लगा चार बजे आए है उसकी गैस लीक हुई हुई है पे फायर ब्रिग्रेड आई सी

कंपनी की गलती है आप मानते हैं कि जो जो कंपनी थी जो जो गैस भेज रही थी उसकी भी बड़ी गलती है ये ए, उसकी भी गलती है क्योंकि वाल सेफ्टी वास्ते लगा ही होना चाहिए तो ये थे गैस एक्सपर्ट जो पंजाब सरकार ने लुधियाना प्रशासन ने यहाँ पर भेजे हैं ताकि इस टैंकर से डील किया जा सके पर सबसे अहम बात ये कह रहे हैं कि इसमें जो गाड़ी थी वॉल नहीं लगे हुए थे अगर इस तरह का इंसिडेंट हो जाए इस तरह की घटना हो तो कैसे उससे डील किया जाए ये जो वॉल होते हैं वो यहाँ पर नहीं लगे हुए थे तो जो बड़ा बड़ा जो ब्लेंडर था इस कंपनी की वजह से हुआ क्योंकि कंपनी ने उन चीजों का ध्यान नहीं रखा था जिनका ध्यान रखना चाहिए